तो है गाइस, वेलकम बैक माय न्यू व्लॉग। तो अभी हम जा रहे हैं भाई सावरिया सेट के लिए। बड़े भाई है, मैं हूँ, बीच वाला भाई है और फ्लाइट ऑन करेगा अरे ना। और जीतू जा रहा है और शाकू जा रहा है, बाकी दिख रहे होंगे सब। और बाकी देखो भाई, टाइम हो रहा है अभी 11:03 हो रही है। तो चलो भाई, लेट्स गो। बोल सावरिया सेट की। और छोटी भी है यार हमारी, तो इसको भूल गए थे। चलो भाई, लेट्स गो। तो गाइस फाइनली भाई अभी गाड़ी पीछे लगा दी थी अपन ने, पार कर दी है। और भाई ये देखो सब लोग खाना वाना खा पी के हो गए फ्री। वो देखो आराम से बैठा है, जीतू फोन चला रहा है। हाँ, वो देख छोटी हमारी कोल्ड ड्रिंक पी रही है। तो भाई यही मिला था हमें, राधे राधे पवित्र भोजनालय। तो क्या फ्री, हम निकलते हैं यहाँ से भाई। टोंक से पहले बढ़ पाई है ना रे, टोंक से पहले ना, टोंक आगे शायद। चलो भाई मिलते हैं अभी थोड़ी सी देर में। मुँह धो लिया है, बहुत निकलेंगे अब थोड़ी। खोल के आ गया, बैठ जाओ भाई। तो गाइस बस निकलने की तैयारी भाई, हो गई यहाँ से फ्री। चले छोटी, तो पॉपकॉर्न खाते हुए चलते, ठीक है? ओके, आ जाओ भाई, लेट्स गो। गाइस फाइनली भाई अभी हम रुक गए। यहाँ से 100 किलोमीटर दूर है कम से कम। और देखो भाई वहाँ क्या कर रहा है देवा। और यहाँ पर भाई ट्रेन की पटरी, मतलब ट्रेन आने वाली है। यहाँ पर ये फाटक लगा हुआ है और यहाँ पर हम धन्नो खड़ी कर दी है यहाँ पर। हाँ भाई जीतू, मज़ा आ रहा है। गाँव ही गाँव में से पूरा रास्ता, और कम से कम 100-125 किलोमीटर तो गाँव ही गाँव में घूम लिया हम। और हमारी छोटी देखो, आए हाय हाय, मज़ा आ गया। ये हवा, मज़ा आ गया भाई, मज़ा आ गया छोटी को। चलो भाई, कितने मिनट के लिए बोला है शाकू? 5 मिनट। 5 मिनट में ट्रेन आने वाली है। जब तक हल्के वल्के हो लेते हैं सब लोग। हाँ बेटा आगे चल। ट्रेन भाई बैक टू बैक आती जा रही है और हम यहाँ पर थोड़ी सफाई कर रहे हैं। चलो भाई बैठो गाड़ी में बैठो, ट्रेन गई। तो गाइस टाइम देख सकते हो भाई, 4:01 हो गई है और हम चल चुके हैं अभी 257 किलोमीटर। और बाकी देखो भाई, ये मॉर्निंग का टाइम है। और लू क्या? और पहुँचते तो भाई हमें समथिंग 5-5:30 बजे जाएंगे। तो चलो लेट्स गो। गाइस बीच में भाई हम देख रहे थे कि भाई टायर पंचर हुआ है या नहीं हुआ है, बट रोड ही ऐसी है, क्या करें। और देखो पानी जीतू कैसे भर रहा है। हाँ, क्या साउंड बज रहा है। ओए क्या कर रहा है तू? और भैया छोटी तो मस्त सो रही है अंदर आराम से। बाकी वो गाड़ी वाले भैया भी चेक कर रहे हैं भाई, क्योंकि रोड में मिस्टेक है इसलिए। चले भाई चले। और टाइम हो गया है, देखो मैं टाइम बताता हूँ भाई, सुबह के 4:27। चले भाई। और देखो अंधेरा भाई जबरदस्त, दूर तक कुछ नहीं दिख रहा है। चलो बैठो गाड़ी में, चलो। फाइनली भाई अभी कितना किलोमीटर रह गया होगा? छोटी आए हैं? आएगा उधर। अरे देवा कितने किलोमीटर रह गया? 70 56 किलोमीटर रह गया भाई। बॉडी दिख रही है, 56 किलोमीटर तो यही है। हालत खराब हो गई भाई। अंदर भी चलना है। अब फिर 1 किलोमीटर चलो भाई। चाय का ऑर्डर तुम शाकू। अरे यार पड़ा पड़ी मत करो यार, चाय का। गुरुजी इतनी देर से गाड़ी चला रहा हूँ, थोड़ा रेस्ट भी नहीं करूँगा। तू गाड़ी चलाएगा और क्या? अरे पैदल चलना तो सीख ले पहले। चलो तो गाइस चाय का ऑर्डर देते हैं, लेट्स गो। तो गाइस मॉर्निंग हो चुकी है और सुबह के बज चुके 5:33 और किलोमीटर चल चुकी है 322.9। और देखो भाई सुबह की वाइब। और छोटी भाई कुरकुरे खा रही है, बड़े भाई साहब सो रहे हैं। रात तो से सुबह हो गई। देखो भाई गाड़ी चलाते हाँ भाई, रात से सुबह ही हो गई, देख लो भाई। चलो लेट्स गो। फाइनली भाई हो गई है सुबह और भाई नींद और नींद भरी है भाई आंखों में तगड़ी वाली। तो सोचा कि थोड़ा मुंह धो लेते हैं पहले, क्योंकि बाजू वाली सीट पे भैया भी सो रहा है। और देखो भाई गाड़ी की हालत, वैसे 2 बार हम लोगों ने साफ कर ली थी बीच में। और शाकू महाराज वहाँ बैठा है आराम से। और देखो भैया सो रहा है, छोटी आराम से बैठी है।
चलो भाई पहले मुँह धो लेते हैं, फिर ओनली से 29-30 किलोमीटर रह गया है सावलिया सेट, और फिर चलते हैं फटाफट। देखो मौसम देखो भाई, क्या सुनहरा मौसम हो रहा है गाइस। अभी सुबह के बज चुके हैं 5:51, और यहाँ देखो चल रहे हैं खर्राटे। अब आगे चल रहे हैं, आवाज आ रही होगी सभी को। और शाहरुख 360 से शूट कर रहा है। आ रही है। तो गाइस भाई पहुंचने वाले हैं सावरिया सेट, जो कि है चित्तौड़गढ़ से आगे, और यहाँ से कुछ ही दूरी पे उदयपुर भी है। तो पहले दर्शन वर्शन करते फटाफट, और मौसम बहुत अच्छा हो चुका है भाई, जल्दी से चलते हैं। बाकी सब लोग भी आंखें भारी हो गई थी, ये तीनों तो सो लिए, और बाकी भैया सो ही रहा है जबरदस्त। तो चलो लेट्स गो। फाइनली भाई पहुंच गए भाई, बोर्ड आ चुका है श्री सावलिया सेट के, और देखो भाई सभी लोग। तो चलो लेट्स गो गाइस। मात्र भाई सावलिया सेट रह चुका है 6 किलोमीटर। चलो लेट्स गो गाइस। फाइनली भाई आ चुके हैं हम लोग सावलिया सेट। मंदिर का चला गया, और ये वाहन प्रवेश निषेध, तो वहाँ लिखा हुआ निःशुल्क पार्किंग। कहाँ लेके जाए देखते हैं। फाइनली भाई पार्किंग कर दिया है यहाँ पर, और चलते हैं भाई। ये तो यही खोल ले, क्या पीनेगा खोल के पीनेगा। तो गाइस फाइनली भाई गाड़ी वहाँ पार्क कर दी है, और वो रहा मंदिर। ठीक है साइड हो जाओ भाई, साइड हो जाओ। फाइनली भाई नहाने दोनों की व्यवस्था कर लिया भाई आराम से अभी, और शाकू वाकू आ रहे हैं नीचे। बाकी अभी भैया और वो रेडी हो रहे हैं। ये आगे हमारे मारुति। वो कहाँ है तो बस जल्दी जल्दी नहाओ एक एक करके। हाँ फाइनली भाई नहा धो के हो गए रेडी अभी सब लोग, और ये बटन लगा लेता हूँ। ठीक है छोटी भी रेडी है, छोटी नहा लिया, रेडी हो गए भाई सब लोग। ठीक है एंड भाई भी रेडी हो गया भाई। देवा आ रहा है वीडियो में। फाइनली भाई नहा धो के सब रेडी हो गए, शाकू भी रेडी है, ये रेडी है, रेडी, आई एम रेडी। ठीक है एंड चलो लेट्स गो। तो गाइस फाइनली ले लिया भाई अभी प्रसाद, और शू यहाँ खोल दिया हम लोगों ने। अब चलते हैं मंदिर में दर्शन करने के लिए। बोतल लेकर लेट्स गो। गाइस फाइनली भाई अंदर आ चुके हैं, एंट्री ले चुके हैं हम लोग। और यहाँ से पता नहीं कि शायद मोबाइल अलाउ होएगा नहीं होएगा, बट ठीक है फोटो तो ले लें। फाइनल दर्शन वर्शन हो गए सबके, और फोटो लेने की देख रहे हैं, बट आ नहीं रही फोटो अच्छी सी। अभी देखते हैं कुछ रिफ्लेक्ट पड़ रहे हैं मंदिर उस डायरेक्शन में, तो टेंट से फोटो नहीं आ रही है अभी, बाकी देखते हैं अभी। तो गाइस फाइनली भाई निकल चुके दर्शन करके, और सब प्रसाद करें, खा लो आप लोग भी। अरे कहाँ से है? अरे यहाँ से यहाँ से ही शाकू प्रसाद में तो भाई टेस्ट ही है वो। चलो भाई निकलते हैं। खाने जाना महंगा पड़ रहा है, कैसे बोल रहे हैं। तो गाइस फाइनली भाई खतरनाक बना ये वाली कौन सी हां यार ये कितनी गाड़ी है, और पीछे मंदिर देखिए, और चलते हैं और दिखाते हैं आपको। तो सही दो जने इसी पे चल सबके लगा दिए क्या? लाओ भाई राधे राधे। छोटी के लगा दिया? अरे वाह, देख लीजिए गाइस श्री सावलिया प्राकट्य स्थल मंदिर, तो यहाँ पर प्रकट हुए थे, है ना रे? यहाँ पे प्रकट हुए थे। स्विच बंद रखे वे मंदिर थे। तो गाइस फाइनली भाई हो गए दर्शन सभी के, फोटो सेशन करते हैं
अच्छा तो गाइस फाइनली भाई टी ब्रेक ले लिया था हम लोगों ने और देवा बिल पेमेंट कर रहे हैं। कमेंट्स पढ़ रहे हैं और हम लोग खाट पे मजा ले रहे हैं, चाय वाय पी के रेस्ट कर लिए। अब देवा चलाएगा गाड़ी और हम बैठेंगे भाई पीछे। चलो भाई लेट्स गो, चले भाई चलो भाई निकलते हैं फटाफट से, लेट्स गो। भाई पीछे का आनंद लेते हुए बैठ गए तीनों जा रहे हैं भाई। हाँ भाई शाकुलाल आज फर्स्ट टाइम भाई पीछे बैठे हैं आराम से और देवा हमारा गाड़ी चलाने देगा। दोनों भाई बैठे हैं वहाँ पे। हमारी पहलवानी आंसू हो रहा है। सावरिया सेट में डेवलपमेंट नहीं हुआ यार। देख कहाँ घुस रही है तू, पागल है क्या? इसके 2 बार ठुक गई इसकी। तो फाइनली भाई अभी रह गया है 72 या 73 किलोमीटर अराउंड। अभी बोल दी लग गई। बस पहुंचने वाले फिर नींदें भी निकालनी भाई सबों ने थोड़ी थोड़ी। बस मैंने नहीं निकाली। मैंने चाटा दूंगा हाँ, कब निकाली बताओ? शाकू को छोड़ के और देवा को छोड़ के।